आप देख रहे हैं ARTV चैनल। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सैयद शाह के साथ ARTV पर खबरनामा। रियासत तेलंगाना में हल्की और तेज बारिशों का सिलसिला जारी है। तूफान गुलाब की वजह से शदीद बारिश जारी है। ऐसे में श्रीपाड़ा एलमपल्ली प्रोजेक्ट के 40 दरवाजे खोलते हुए फाजिल पानी के अखराज को यकीनी बनाया गया, जिसकी वजह से वहां का मंजर पुरकशिश हो गया। आसिफाबाद कुमरम्बीम में बारिश रिकॉर्ड सतह पर दर्ज की गई। कुमरम्बीम प्रोजेक्ट लबरेज हो गया, जिसके बाद यहां के 3 दरवाजे खोलते हुए पानी का अखराज शुरू किया गया। बारिश के सबब रियासत वजीर तालीम सवितानंद रेड्डी ने जलपल्ली म्यूनसिपालिटी के इलाके श्रीराम कॉलोनी का दौरा करते हुए अवामी मुश्किलों से वाकिफियत हासिल की। इस मौके पर जलपल्ली म्यूनसिपालिटी चेयरमैन अब्दुल्ला बिन अहमद सादी और काउंसलर्स लीडर्स म्यूनसिपालिटी अहदेदारों के अलावा दिगर मौजूद थे। इस मौके पर सवितानंद रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए तफसीलात बताई। ప్రజలందరూ అప్రమత్తంగా ఉండాలని, అధికారులందరూ కూడా అలర్ట్ గా ఉండాలని గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారి ఆదేశంతో అసెంబ్లీని కూడా పోస్ట్ పోన్ చేసి ఈ రోజు అందరూ కూడా ఫీల్డ్ లోకి వెళ్ళిపోయిన ముఖ్యమంత్రి గారి ఆదేశాలు ఇవ్వడం జరిగింది. దాన్ని ఈ రోజు ఉదయం నుండి తిరుగుతూ వస్తున్నాం. అక్కడక్కడ వర్షం పడ్డదంటే చాలా సంతోషం అనిపిస్తుంది. అంటే రైతన్నలకి వర్షం చెరువులు కుంటలు నిండాలంటే
కానీ ఎక్సెస్ పడ్డప్పుడు అర్బన్ ఏరియాలలో ఎలాంటి ఇబ్బంది వస్తుంది అనేది ఇక్కడ స్పష్టంగా అర్థమైంది. ఇవన్నీ కూడా అంటే జిహెచ్ఎంసీ ఏరియా లోపల ఉన్న అన్ని కూడా చెరువులు ఏవైతే ఉన్నాయో వాటన్నిటిని కూడా సేవ్ చేసే ప్రయత్నం ఒకసైడ్ చేసి చెరువులకు లింక్ ఏర్పాటు చేసే ప్రయత్నం చేయడం జరుగుతుంది. ఈరోజు గగన్పాడ దగ్గర అప్పా చెరువు దగ్గరికి వెళ్ళేసి వచ్చిన గౌరవ శాస్త్రవులు కూడా అక్కడ ఉన్నారు. దాంతోపాటు ఇప్పుడు మన చెరువు చూస్తా ఉన్నాం, చెరువు పైకి వెళ్ళి వస్తా ఉన్నాయి, వాటర్ అంటే ఫుల్ అయిపోయి వస్తా ఉన్నాయి. వాటన్నిటిని కూడా ప్రజలకు ఇబ్బంది లేకుండా సేవ్ చేసే ప్రయత్నం చేయడం జరుగుతుంది. ఉదయం నుండి నిన్నటి నుండి కూడా మున్సిపల్ శాఖ కానీ అండ్ పోలీస్ డిపార్ట్మెంట్ కానీ ప్రజాప్రతినిధులందరూ కూడా అలర్ట్ ఉండడం జరిగింది. కానీ ప్రజలందరూ కూడా కొంచెం జాగ్రత్త ఉండాలని రిక్వెస్ట్ చేస్తాను. ఎందుకంటే మన మణికొండలో జరిగిన ఇన్సిడెంట్ వాళ్ళ కళ్ళ ముందు జరుగుతున్న డ్రైనేజ్ వర్క్ ను రోజు చూస్తున్న వ్యక్తి అక్కడికి వెళ్లి దాంట్లో పడి ప్రాణాలు కోల్పోవడం జరిగింది. దయచేసి ప్రజలందరూ కూడా వర్షం వచ్చినప్పుడు వాళ్ళు కూడా అప్రమత్తంగా ఉండాలి. ఇప్పుడు ఇక్కడికి వచ్చినప్పుడు రాంబే కాలనీ దగ్గర జైన్ నారాయణ దగ్గర యంగ్స్టర్స్ అందరూ కూడా జాగ్రత్తగా చూసుకుంటా ఉన్నారు. కొంత వర్షం తగ్గిన ధర కూడా కొంచెం ప్రజలందరూ కూడా సహకరించాలి, అధికారులందరూ కూడా. ఇక్కడ కాలనీలు మునిగిపోయినట్టుగా ఉన్నాయా మేడం? సాధారణంగా ఏంటంటే చెరువుకి చెరువుకి మధ్యలో ఉన్న లింక్ మిస్ అయ్యి కాలనీలు వచ్చినాయి. హైదరాబాద్ సిటీలో ఈ పరిస్థితి ఎందుకు వస్తుంది సరౌండింగ్ లో ఆలోచిస్తున్న సందర్భంలో చెరువులు ఎప్పుడైనా చైన్ సిస్టమ్ లో ఉంటాయి. గతంలో ఉన్న పూర్వకాలంలో పెద్దలందరూ తీసిన చెరువు చైన్ సిస్టమ్ లో ఉంటాయి. ఆ చైన్ లింక్ కావడంతో అక్కడక్కడ ఇలాంటి ఇబ్బందులు ఏర్పడుతున్నాయి. మొన్న గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు ఎమ్మెల్యేలందరితో మాట్లాడి గౌరవ మున్సిపల్ శాఖ మంత్రి గారు కేటీఆర్ గారు అందరితో ఒక మీటింగ్ పెట్టడం జరిగింది. ఎక్కడైతే చెరువు చెరువు లింక్ ఉన్నాయో ఆ లింక్ అంతా కూడా ఒక నాలలా వేస్తే బాగుంటుందని ఇప్పటికే ఒక 300 పైచి కోట్లు కూడా శాంక్షన్ ఇచ్చినారు. టెండర్ ప్రాసెస్ లో ఉంది. ఇప్పుడు మనం చూస్తున్న చెరువుకి రాజేంద్ర నగర్ లో ఉన్న చెరువుకి పల్లె చెరువుకి లింక్ వేస్తా ఉన్నాం. ఆ లింక్ వేస్తే ఇది క్లియర్ అయిపోతుంది. ఉస్మానగర్ సంబంధించిన చెరువుకి ఆ పైన చెరువులకు లింక్ వేస్తా ఉన్నాం. అక్కడ 10 కోట్లు ఇక్కడ 10 కోట్లు శాంక్షన్ ఇచ్చినాం. ఇవి కంప్లీట్ అయితే భవిష్యత్తులో కూడా ప్రాబ్లం రాదు. शबराबाद पुलिस कमिश्नर स्टीफन रविंद्रा ने हिमायत सागर ज़खीरे आब का मुशाहिदा किया. गुलाब साइक्लोन की वजह से ये प्रोजेक्ट लबरेज हो गया है. इसका मुशाहिदा करने के लिए पुलिस के अहदेदारों ने यहां पहुंचकर जायजा लिया. మరి గులాబ్ సైక్లోన్ నేపథ్యంలో ఈ లాస్ట్ 2 డేస్ భారీ వర్షాలు పడినాయి. మరి భారీ వర్షాల వల్ల మనకి హిమాయత్ సాగర్లో ఫ్లడ్ వాటర్ బాగా రావడం జరిగింది.
దీన్ని ఈ నేపథ్యంలో అబౌట్ 8 గేట్స్ వరకు మరి ఓపెన్ చేయడం జరిగింది అబౌట్ 2 ఫీట్స్ వరకు మరి ఇన్ఫ్లోస్ అయితే కొంచెం ఇప్పుడు తగ్గుతున్నాయని అంటా ఉన్నారు మరి ఇన్ కేస్ పరిగి వికారాబాద్లోని ఎక్కువ రెయిన్ఫాల్ అక్కడ కానీ అయితే మనకి ఈ వెంకటాపూర్ వాగులో కొంచెము హెవీ ఇన్ఫ్లోస్ వస్తే అప్పుడు వాటర్ పెరిగే అవకాశం ఉన్నది కానీ ఇప్పుడు ఇప్పుడైతే ఏమీ ప్రాబ్లం లేదు వచ్చిన వాటర్ అంతా స్మూత్గా మనకి అవుట్లో ఇస్తూ ఉన్నారు మరి నెక్స్ట్ ఈ 24 అవర్స్ ఇంకా వేచి చూడాల్సి ఉన్నది మరి పోలీస్ సిబ్బంది ఇరిగేషన్ ఆఫీషియల్స్ జిహెచ్ఎంసి డిఆర్ఎఫ్ అందరూ కలిసి సమన్వయంతో మనము పబ్లిక్ ఎట్లాంటి ఇబ్బంది కలగకూడదు మరి ఎట్లాంటి ప్రాణ నష్టం కలగకూడదని ఈ డౌన్ స్ట్రీమ్లో ఉన్న అందరినీ అలర్ట్ చేసి కొన్ని కాలనీస్ కూడా ఇవాక్యుయేట్ చేశాము ఏమి ఇబ్బంది లేదు ఇప్పుడు రానున్న 24 అవర్స్లో కూడా ఎట్లాంటి ఇష్యూ వచ్చినా కానీ ట్యాకిల్ చేయడానికి మా ఆఫీసర్స్ ఉన్నారు ఓకే रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने बारिश के पेश नज़र मूसा नदी में पानी के तेज़ बहाव और सत्याब में इजाफे के बाद मूसा नदी के अतराफ व अकनाफ के इलाके जात का पैदल दौरा करते हुए किसी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए जीएचएमसी के अहदेदारों के साथ जायजा लिया। इस मौके पर कॉरपोरेटर मोहम्मद सैफुद्दीन शफी के अलावा दिगर मजलिसी कायदीन भी मौजूद थे। अब यहाँ पर पूरा इंस्पेक्शन करें, यहाँ पर बहुत पुराना प्रॉब्लम है यहाँ पे संकेश्वर बाज़ार नाले का नाला। अब जो सरुनगर नाला जो बड़ा नाला आ रहा है यहाँ पर आकर बॉटल नेक हो गया है। अब ये तीसरी चौथी बार हम इंस्पेक्शन करें, लेकिन हमेशा 5 लाख 6 लाख 8 लाख का एस्टीमेट बनाएं जिससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा। थोड़ा बहुत भी काम करते बारिश आती हो निकल जा रहा। आज जेटसी साहब के साथ डीएमसी साहब के साथ यहाँ पर पूरा इंस्पेक्शन करें। अब ये 5-10 लाख के काम से इसका मसला हल नहीं होगा। नाले को उधर ओपन लैंड है और इधर रोड है, बीच में घरा हैं, तो उसको वाइडनिंग करते हुए नाले का ये करीब 1 करोड़ से ज़्यादा का काम है। ये पूरा एस्टिमेट बनाकर इमीडिएटली जेटसी साहब ने भी हमारे को आश्वासन दिया कि इमीडिएटली ये करवा देंगे। और पीछे एक 32 घर है जो नाले को लगकर है, 32 हाउसेज है। उन लोग को भी जो है ना वो ऑलरेडी पट्टास हैं उन लोगों के पास, वहाँ पर भी हम उन लोगों को थोड़ा नाले का आरसीसी वाल कर दे के उनको G+2-3 जितना बनता उसके अंदर उनको टू डबल बेडरूम बनाकर उनको भी देने का उनको आश्वासन दिया मैं और वो करा के देता हूँ। रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा खादरी ने रेन बाज़ार डिवीज़न के इलाके गंगानगर में पैदल दौरा किया। इस मौके पर रेन बाज़ार कॉरपोरेटर मोहम्मद वासे, सीनियर AIMIM लीडर मोहम्मद वसीम के अलावा दीगर मौजूद थे। ऐसा हो गया जमा अगर ये बंद कर रोडों में पूरा पानी आ रहा है, बिल्कुल तरह है पूरी की बातें बोले सामान्य लोगों के घरों में रूट लेवल से गणेश साहब उधर रूट लेवल से एक्सपोजिंग कर लेते पूरे क्षेत्र में छोड़ो में तरफ से गंगानगर का नगर है उसकी लेंथ बड़ा है सब हेलो वेलकम ये गंगानगर का क्या सिस्टम है। रुकन असम्बली बहादुरपुरा मोहम्मद मौजम खान ने मुकामी कॉरपोरेटर के साथ हशमाबाद नाला और अल जुबेल कॉलोनी का बदल दौरा करते हुए वहां का जायजा लिया। आइए देखते हैं इसके कुछ झलकियां। ये
जब्बा बाजी बड़ो जिड़ी मिडला पुलिस स्टेशन हदूद में एक खौफनाक सड़क हादसा पेश आया। बताया जाता है कि एक तेज रफ्तार लॉरी ने एक्टिवा पर सवार एक खातून को टक्कर दे दी, जिसके नतीजे में वो बरसरे मौका हलाक हो गई। पुलिस ने नाश को बगर्द पोस्टमार्टम दवाखाना मुंतकिल किया और तहकीकात का आगाज कर दिया है। हल्के खुतबुल्लापुर के चर्च गगिलापुर सर्वे नंबर 214 में पिछले दो साल से कंपनी की जानिब से ड्रेन वाटर को छोड़ा गया, जिससे मुकामी आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस जिमन में DHMC और दिगर अहदेदारों को इसकी शिकायत की गई, मगर इस शिकायत को लेकर कोई अमलावरी नहीं हुई। इस जिमन में मुकामी आवाम ने मीडिया को तलब करते हुए उनके मसाइल से वाकिफ करवाया और हुकाम से अपील की है कि इनके मसाइल को फौरी असर के साथ हल किया जाए। कमिश्नर साहब का हुक्म है और काउंसलर साहब का भी हुक्म है कि अगर किसी को तकलीफ हो तो डबल बेडरूम में जो है जो अभी तामीर हो रहा, डबल बेडरूम का काम चल रहा, उधर भी आप लोग जाके रह सकते हैं बोल के जो है अभी कमिश्नर साहब भी आर्डर देके गए हैं। ये तमाम काम जो हो रहे हैं ये म्युनिसिपल कमिश्नर साहब जो आके दौरा करे हैं, ये जितने काम यहाँ पे पेंडिंग है पेंडिंग कामों को जो है मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से जो है यहाँ पे रंजीत रेड्डी साहब, मोहन नायक साहब, जनाब राहत अली साहब, ये तमाम को लेकर यहाँ पे मुकम्मल दौरा किया गया और घर घर जाकर जो है यहाँ के गलियों में पूरा फिरकर जो है देखा गया कि यहाँ पे जो काम बाकी है, जो काम नहीं हुआ है, जो पानी की वजह से नुकसान हुए हैं, तमाम चीज़ों का दौरा करते हुए रंजीत रेड्डी और मोहन नायक और जनाब राहत अली साहब, ये तमाम लोग जो है तफसीलात इसकी काउंसलर साहब के सामने रखते हुए और इसको जो है जल्द से जल्द ये काम को मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आवाम की तकलीफ आवाम की बोलो एक्शन। 214 चर्च गागिलापुर राजीव गांधी नगर में म्युनिसिपल कमिश्नर के दौरे के साथ साथ यहाँ के काउंसलर सुधाकर रेड्डी साहब और कमिश्नर साहब के साथ तमाम तफसीलात दौरा किया गया, क्योंकि जो दो दिन से लगातार बारिश हो रही है, इस बारिश के तहत जो है जो नुकसान यहाँ के लोगों को हुए हैं, घरों के अंदर पानी आ गया है और रोड पूरी जो है पानी से भर गई थी, ये तमाम चीज़ों को कमिश्नर साहब के इल्म में जो है ये तमाम बातें लाई गई और सुधाकर रेड्डी साहब जो है यहाँ पे मुकम्मल कमिश्नर साहब के साथ दौरा करते हुए तमाम चीज़ों की तफसीलात कमिश्नर साहब के सामने रखते हुए पानी की जो है नक्कासी के लिए अहम अदम इत्मीनान का जो है इजहार करते हुए वो लोग यहाँ से पानी को खारिज करे हैं। अभी जो यहाँ पे पानी आने वाला है तो उसके लिए भी जो है यहाँ पे మీ పేరు చెప్పండి, మా ఏరియా పేరు చెప్పండి. అమ్మా లక్ష్మి. అవును, 214 ఏరియా. 2 సంవత్సరాల నుంచి కాల వస్తుంది కానీ కమిషనర్ దగ్గరికి వెళ్ళాము, 3 టైమ్స్ వెళ్ళినాం కానీ ఏం చే ప్రయోజనం లేదు. తర్వాత ఈ కంపెనీల వాటర్ అన్ని ఇట్టే వస్తున్నాయి, రోడ్డు మీద వచ్చే వాటర్ కూడా వస్తున్నాయి. డౌన్ ఉందంటున్నారు, డౌన్ ఉందమ్మా. ఇది రావడానికి రూల్స్ ఉన్నాయని చెప్తున్నారు ప్రతి ఒక్కళ్ళు. దీనికి ఏదో ఒకటి చేస్తే मोहरी का पानी आ रहा, खाली बाथरूम का पानी आ रहा, बच्चे जब खेलते इंफेक्शन केमिकल का पानी आ रहा, उसके अंदर केमिकल हर चीज का पानी आ रहा, उसके अंदर बाटला चिंदिया हर सब आ रहा, उसके अंदर बच्चे जाके खेल रहे, हम नहीं रहते एक टाइम को बच्चे जाके खेल रहे, उसमें उन लोगों को बीमार पड़ते हैं, तक बच्चे उनकी तबियत खराब हो गई, तो कोई मर गए बाद ही करते हैं, नहीं तो जब तक कुछ भी नहीं करते क्या ये बच्चा शारेबाजी पकड़े जब खंभे डाले, अब कोई मरे बाद में जो पानी बंद होता क्या, जब तक बंद नहीं होता। दो तीन बार आके देखते गए ना, 3 बार जाके देखे गए, 4 बार आके देखे गए, मारे एक बार भी काम नहीं हुआ, आपके बार तो होता नहीं होता वैसा तो मालूम होता, कचरे वाला नहीं आता, कोई भी नहीं आता, मीठा पानी है ना खारा पानी, कोसा पानी नहीं है यहाँ पर, पूछ के देखने वाले नसीब नहीं है इसको, अम्मा मर गा बाप मर गा बस्ती को ये गली को। गुलाब तूफान प्रभाव तो मुनपाल पड़ी
ఎవరి పరిస్థితులన్నీ కంట్రోల్ ఉన్నాయి. కానీ ఇక్కడ దాదాపు 2014 సెవెన్ నెంబర్లో స్లమ్ ఏరియా ఉంది. ఇక్కడ పరిస్థితి పరిస్థితి రావడం జరిగింది. అదే రాత్రి కురిసిన వర్షాలకు అక్కడక్కడ గుంతలు ఉండబట్టి నీళ్ళు బట్టి నీళ్ళు నిల్చున్నాయి. ఏదైనా అత్యవసర పరిస్థితి వస్తే ఎవరికైనా ఇబ్బంది ఉంటే వాళ్ళని షిఫ్ట్ కోసం మనకు డౌన్ బెడ్రూమ్ ఏరియాలో మనం సెంటర్ పెట్టినాం. కాబట్టి ఇబ్బంది అనిపిస్తే ఏ టైంలైనా అక్కడికి షిఫ్ట్ చేస్తాం. మిగతా అక్కడ నీళ్ళు తిండిపడ్డాయో ఆ నీళ్ళని జేసీబీ దీన్ని పెట్టేసి మనం మొత్తం వాటర్ బయటకు పెట్టి చేస్తాం. అదేవిధంగా మనం నీళ్ళు నిల్చిన ప్రాంతాల్లో దోమలు పెరగకుండా మనకు ఆయిల్ బాల్సిన తర్వాత కిరోసిన్ కానీ తర్వాత ఈ బ్లీచింగ్ పౌడర్ కానీ ఏర్పాటు చేస్తాం. ప్రజలకు విజ్ఞప్తి చేసిందంటే మీరు ఏ టైంకైనా మన మున్సిపల్ పరిధిలో ఒకటి హెల్ప్ లైన్ నెంబర్ ఉంది, దానికి కాల్ చేయవచ్చు. 24 అవర్స్ అది అందుబాటులో ఉంటుంది. మన హెల్ప్ లైన్ నెంబర్ 9542715377. ఇది మన మున్సిపల్ హెల్ప్ లైన్ నెంబర్. ఎవరికైనా ఏ ఇబ్బంది వచ్చినా కూడా ఏ టైం అయినా మీరు మన మున్సిపల్ ఫోన్ చేయొచ్చు, హెల్ప్ లైన్ ఫోన్ చేయొచ్చు, మీకు అందుబాటులో ఉంటారు, కావాల్సిన సహకారం అందిస్తారు. అందరూ కూడా అలర్ట్గా ఉండాలి, ఏమన్నా పాత ఉన్నట్టు కూడా వాళ్ళు అలర్ట్గా ఉండాలి. ఎవరికి ఇబ్బంది వచ్చినా మనం సెంటర్ ఉంది కాబట్టి హాఫ్టైన్ సెంటర్ దాంట్లో మనం షిఫ్ట్ చేస్తాం. అందరూ కూడా స్థానిక నాయకులు కూడా సహకరించాలి కాబట్టి అందరూ అలర్ట్ అని చెప్పేసి విజ్ఞప్తి చేస్తున్నాం. हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस की जानिब से चालानात का सिलसिला जारी है. होमगार्ड सड़कों के किनारे खड़े रहकर तस्वीर कशी करके चालानात करते हुए उनके घर भेज रहे हैं. ऐसे हालात में ऑटो ड्राइवर्स की एक अपनी कहानी है. एक तो उन्हें स्टैंड मौसर नहीं, दूसरी जानिब चालानात के भरमार. ऐसे में मेहदीपट्टनम के ऑटो ड्राइवर्स ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि पुलिस को हिदायत जारी करे कि वो ऑटो ड्राइवर्स को हरासा न करें. मेरी ये गुजारिश है तेलंगाना हुकूमत से, ये जो ब्रिज का काम जो रोके वो हम गाड़ी उधर रख के पैसेंजर छोड़ रहे भी, पैसेंजर भर रहे भी, तो फ़ोटो ले रहे पीछे से. क्या है साहब ऐसा फ़ोटो क्यों ले रहे? वो तो यहाँ रोकने की जगह नहीं है. वो रहे ये बसा वाले भी आके सामने गुजर रहे, बसा वालों को आगे ले, वो तो पुलिस वाले खुद ही ला के हमारे ऑटो लाइन के स्टैंड पर ठहरा कर दे रहे. अब हम किसको बोलना, बोले तो अब हुकूमत को बोले तो हुकूमत से बदतमीजी करे बोल के तेलंगाना हुकूमत को ख़राब दिखता. अब हम लोग कारोबार करना तो कैसा करना, गैस पे रेट हम बढ़ गए, गैस 68 रुपीस हो जा रहा, फिर पहली से बढ़ने वाले है कहते हर हुकूमत पे बढ़ाते गए तो हमने ऑटो वाले जीना कैसा, पैसेंजर देने के वास्ते पैसे खिरकिरी कर रहा. अब बस वाला 10 रुपये ले रहा तो हम 20 रुपये लिए, उसमें क्या बुरा करे? चार जने बैठते, एक जना भी सामने बैठा फ़ोटो खींच ले रहे. अब 4000 रुपये का चालान है, वो बन क्या हो रहे? कहाँ से बनना साहब? ऑटो वाला कमाएंगा क्या? अब सेठ को देंगा क्या? घर को लेके जाएंगा क्या? बनाएंगा क्या? अब चालान पूरे बने तो आपको देते हो रहे. हमारे यूनियन लीडर साहब भी बोले तो उनकी भी बात नहीं सुन रहे. अब यूनियन लीडर का भी नाम लिए तो उनका उन्हें कौन है, तुरंत चाहिए क्या बोलते? अब हमारे यूनियन के लीडर को नहीं बोलेंगे तो हम किसको बोलेंगे? तेलंगाना हुकूमत से भी हम गुजारिश कर रहे हैं, पुलिस वालों से कुछ रियायत करिए, बोलिए. हम लोग करने से वजह से क्या है, हमारा कारोबार सत्यानाश हो रहे. ये ब्रिज खोद के 4-5 महीने हो गया, ये गड़े में मट्टी नहीं डाले, कुछ नहीं डाले, पूरे स्टाफ जाम हो जा रहा, पैसेंजर आगे निकल जा रहा, किसको बोलना साहब? हम लोग मेहरबानी होती तेलंगाना हुकूमत से, ब्रिज का भी काम करिए, ऑटो वालों का कुछ गुजारिश है, मेहरबानी होती कुछ तो कुछ इंतजाम करिए. नहीं बोलते भी 96 से गाड़ी चलाता हूँ मैं, और ये ब्रिज का काम जल्दी हो रहा नहीं, और महंगाई दुनिया की बढ़ी हुई है. और केशर अन्ना से और असद बाबा से सबसे बहुत गुजारिश कर रहा हूँ कि महंगाई के बारे में ज़रा कुछ ये करो उस बारे में. और ये जब से ब्रिज का काम चालू हुआ हमारा कारोबार पूरा डिम हो गया हुआ है. कारोबार ही नहीं, पूरा कारोबार बढ़े हुआ है. गैस के रेट बढ़े हुए हैं, घर के किराया बढ़े हुए हैं, हर चीज़ बढ़े हुए हैं. रोड के 300 रुपये गाड़ी का गुत्ता देके कहाँ से कमाएंगे बोलो हम लोग? 1000 रुपये का कारोबार नहीं हो रहा ये ब्रिज तरफ से. ब्रिज का काम जरा जल्द से जल्द कराए तो अच्छा है. मैं मेहदीपट्टनम स्टान से बोल रहा हूँ. तेलंगाना हुकूमत से हमारा ये गुजारिश है कि हम इस महंगाई के दौर में यहाँ मेहदीपट्टनम पे आटे चला के हमारा गुजारा बहुत कम गुजर रहा है. और दूसरी बात ये है, हर चीज़ में है ना रेटा बढ़े हुए हैं, गैस के रेट बढ़े हुए हैं, ऑयल के रेटा बढ़े हुए हैं, यहाँ तक आके लाइट बिल बढ़े भी है, यहाँ तक आके घर के किराए बढ़े हुए हैं. हमको इस कमाई के दौरान ये फैमिली को लेकर चलना बहुत मुश्किल हो गया है. के टी आर अन्ना से और के सी आर अन्ना से हमारी गुजारिश है, हम गुजारिश कर रहे हैं असद बाबा से भी, हमारे लिए कुछ ना कुछ सोचिए. सलाम अलैकुम. शिया ब्रदरी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने
जाफरी मस्जिद अलीशा कोटला से दारुशफा तक अरबाइन जुलूस निकाला गया। इस मौके पर नौजवानों के अलावा ज़ईफ अफराद की कसीर तादाद देखी गई। इस जुलूस के मद्देनज़र अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स की जानिब से मेडिकल कैंप भी लगाया गया। आइए डालते हैं इस जुलूस पर एक नज़र। हुकूमत की जानिब से हयात नगर के बतासी नगरम में मार्केट को मुंतकिल करने के फैसले के बाद, जो कि कोतापेट में मुस्तकिल मार्केट बनाने से पहले मुख्तसर ख़याम के तौर पर काम करेगा। मार्केट में ताजिरों और कमीशन एजेंटों को मुतला किया गया है कि हफ्ता उनका तजारत का आखिरी दिन होगा। कोतापेट में मार्केट की जगह हुकूमत ने एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाने की तजवीज़ दी है। 1 अक्टूबर से शुरू होने वाले तमाम फलों की नीलामी और लेन देन बतासी नगरम में होगा, जो लॉजिस्टिक पार्क के करीब मख्तस कर दिया गया है। इस ज़मन में आज ताजिरों ने मीडिया के जरिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनके तकलीफात का इजहार किया। अशोक कुमार है, जॉइंट एक्शन कमेटी का कन्वीनर हूँ, और हमारे को जो है मार्केट जो है 1986 में गड्डियन आरम शिफ्ट करे, वो ये बेसिक पे है कि और 2 साल में परमानेंट बना के देते बोल के हमको शेडा दिए। आज तक के जो है ना कोई भी परमानेंट बनाए नहीं, जो पहला 86 में दिए वही पोजीशन पे है, और उसके बाद में कईयों साल जो है ऐसे टालने के बाद रिसेंट में 2 साल के 1 साल पहले हमारे को लाइसेंस रोक दिए थे रिन्यूअल नहीं करके। रोकने के बाद में फिर 1 साल टाइम पास करके फिर एक नया अग्रीमेंट करे हमारे से, अग्रीमेंट करके क्या करे, जब तक के कोहेड़ा में परमानेंट सॉल्यूशंस नहीं पैदा करते, जब तक के आप लोगों को डिस्टर्ब नहीं करते, वो यहाँ से वहाँ ले जाके जो है ना डिस्टर्ब नहीं करते बोल के अभी ज़बरदस्ती हमारे को यहाँ से हटाने के चक्कर में पुलिस वालों को ला के एंट्री बंद करना ऐसा काम कर दिए। सो रिसेंटली और एक बात क्या, 2 दिन पहले भी कोहेड़ा जाके जो है ना बाटा सिंगारम का नाम आ गया, पहले से बाटा सिंगारम का नाम कभी भी नहीं है। हाँ जी, गड्डियन आरम से कोयड़ा को शिफ्ट करेंगे, वहाँ परमानेंट बनाने के बाद ही आपको वहाँ शिफ्ट करेंगे बोल के बोले। अब वो भी चले गया, ये भी चले गया, बाटा सिंगारम में जा रहे हैं। बाटा सिंगारम जाने के बाद में वहाँ पे कोई भी सहूलत नहीं है। पीर की सुबह मूसा नदी के किनारे एक शख्स की सड़ी हुई नाश तैरती हुई देखी गई। नाज़रीन, आप देख रहे थे एआर टीवी पर खबरनामा। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।
यू आर वॉचिंग ARTV चैनल। शहर हैदराबाद मुकामी मलकपेट में पाको मार्शल आर्ट सेल्फ डिफेंस एकेडमी का आगाज अवल में आ चुका है, जहां पर कराटे, मुथाई, किक बॉक्सिंग, फुल कॉन्टैक्ट, थाई बॉक्सिंग और MMA की तरबियत दी जा रही है और लड़कियों के लिए सेपरेट बैचेस का भी इंतजाम है। सैयद इफ्तिखार हुसैन की ज़ेरी निगरानी में इस एकेडमी से जुड़कर काफी स्टूडेंट इंटरनेशनल और वर्ल्ड चैंपियन बन चुके हैं। एडमिशन जारी है। हमारा पता SK प्लाजा फर्स्ट फ्लोर बिसाइड टॉपिंग टाउन होटल मलकपेट रेलवे स्टेशन हैदराबाद। तस्वीरें खींचना भी कहलाता है फनकारी, क्योंकि तस्वीरें बोलती हैं। तकारीब, शादी ब्याह या फिर रिश्ते के लिए हो, आपको तस्वीरें बनवाना, चले आइए AR कैम एंड स्नैप स्टूडियो। मर्दाना वजाहत को करना हो आशकार या फिर खूबसूरती को करना हो तस्वीरों में दोबाला, खिंचवाएं अपनी तस्वीरें प्रोफेशनल से, जिनके हाथों और कैमरे का हुनर आपको कर देगा हैरान। वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के लिए सारे शहर में मशहूर, जहां किया जाता है उम्दा कागज का इस्तेमाल। AR कैम एंड स्नैप स्टूडियो तमाम तरह की वीडियो फोटोग्राफी के लिए रब्त पैदा करें इस नंबर पर 9246241118। पता AR कैम एंड स्नैप स्टूडियो मलकपेट हैदराबाद।